आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएं, मंगल कामनाएं। होली की ये पावन वेला आप सभी के लिए आनंददायी हो, मंगलदायी हो, सुखदायी हो। होली भारतवर्ष का सर्वाधिक मनाया जाने वाला पावन त्योहार है। बहुत उल्लास के साथ सभी होली मनाते हैं, लेकिन एक होली का सुंदर सा संदेश है जो होली के नाम से ही हमें एक बहुत बड़ा इशारा दे रहा है। होली यानी ज़िंदगी में जो भी कुछ बीत गया हो गया उसे भूल जाना चाहिए, उसको याद नहीं रखना। होली के दिन सभी गले मिलते हैं एक दूसरे के साथ, जो एक प्रेम का प्रतीक है और जिससे हमें संदेश मिलता है कि अगर हम किसी के गले मिलते हैं तो हम सब चीज़ों को भूलकर ही गले मिलते हैं और उसे हमेशा याद रखना चाहिए, औपचारिक रूप में नहीं। होली पावनता, अगर इंग्लिश में इस वर्ड को देखा जाए तो होली का मीनिंग होता है पावन, पवित्र, निर्मल। तो हम अपने अंतर्मन को निर्मल बनाएं, पवित्र बनाएं और होली का सुंदर त्यौहार मनाएं। और अब एक बात और, प्रैक्टिकल रूप में अगर जो लोग अहिंसा को अपने जीवन का श्रृंगार समझते हैं, अहिंसा धर्म को मनाते हैं, तो अहिंसा धर्म का पालन करने वालियों के लिए होली के कुछ पॉइंट हैं, उनको अपने जेहन में, अपने ध्यान में रखना चाहिए। होली के दिन होलिका दहन किया जाता है। बहुत बड़ी मात्रा में छोटे छोटे गांव में, शहरों में होली जलाई जाती है। उस होली को जलाते समय बहुत बड़ी मात्रा में गीली सूखी लकड़ी जलाई जाती हैं, उपले जलाए जाते हैं, जिसकी आग बहुत देर रात तक रहती है। इतना ही नहीं, दूसरे दिन तक भी रहती है। इस दौरान लाखों जीव जलकर भस्म हो जाते हैं और उनकी अकाल मृत्यु होती है। तो ये जानते हुए भी जो लोग जानते हैं कि जीव हिंसा होगी और जो अहिंसा धर्म का पालन करते हैं उसे इस चीज़ से बचना चाहिए, उसमें शामिल नहीं होना चाहिए, उसकी अनुमोदना नहीं करनी चाहिए, प्रशंसा नहीं करनी चाहिए, इस दोष से बचना चाहिए। दूसरा पॉइंट, रंगों से खेलने के लिए बहुत सारे पानी का उपयोग किया जाता है। जो अहिंसा धर्म का पालन करते हैं, वैसे भी आज के इस युग में, वर्तमान समय में जैसा समय चल रहा है, तो पानी की कमी होती जा रही है। उसके लिए भी हमें पानी को सेव करना चाहिए और इस दोष से बचना चाहिए, क्योंकि इसमें भी जीव हिंसा भी है और ज़्यादा पानी बहाना भी एक बहुत बड़ा नुकसान है। हम इससे पानी की कमी होगी। और तीसरा पॉइंट है कि किसी के ऊपर रंग नहीं डालना। जिसके ऊपर भी रंग डाला जाता है उसके तन मन की सुरक्षा के खिलाफ है। शायद वो आपको सीधे ना कह सके, मगर दिल से मन ही मन दुखी हो सकता है, जिस के कारण उसका दिल दुखे। किसी के दिल को चोट पहुंचाना भी एक तरीके की हिंसा है। तो जो अहिंसा धर्म का पालन करते हैं उसके लिए ये बहुत बड़ा विवेक रखना चाहिए, देखना चाहिए। एक चौथा पॉइंट और है कि आजकल एक प्रथा शुरू हो गई है। ये सब लोगों को जानकारी हो गई है कि रंगों में केमिकल्स होते हैं जो हमारे शरीर को नुकसान देते हैं, जिससे हमारी स्किन खराब हो जाती है, कोई एलर्जी हो जाती है। तो अब आजकल लोग फूलों से होली खेलने लगे हैं और इतनी ज़्यादा मात्रा में फूल तोड़े जाते हैं, उसमें भी हिंसा है। वनस्पति काय के जीव, और आपको पता है कि फूलों के ऊपर असंख्य जीव अपना जीवन यापन करते हैं। फूलों से कुछ जो जीव हैं वो पराग लेते हैं, रस लेते हैं, और जब फूल टूट जाते हैं, उनको पैरों के तले रौंदा जाता है, तो वो जो जीव जो फूलों में आकर अपना भोजन ले रहे थे, वो उन जीवों की हिंसा होती है या फिर वो भूख के कारण मर जाते हैं। तो जो लोग अहिंसा धर्म को मानने वाले हैं उनको भी इससे बचना चाहिए। वैसे तो हर एक मानव के मन में इतना करुणा और प्रेम जरूर होना चाहिए। अहिंसा
सभी के लिए सुखकारी है और हितकारी है। एक 5वां पॉइंट और है, जो फूलों के व्यापारी फूलों को जो भी तोड़ कर लाता है आप उसे खरीदते हैं, जो फूलों के व्यापारी हैं उसे खरीदते हैं। तो जो फूल के ऊपर जो जीव धीरे धीरे अपना भोजन ले रहे थे उनको बहुत कष्ट होता है, उनको भोजन नहीं मिलता, और जो खरीदने वाले लोग होते हैं वो भी इस हिंसा का निमित्त बनते हैं। तो जैनिज़्म में तो इसका बहुत ज़्यादा विवेक किया गया है कि जहाँ भी हिंसा हो उन चीज़ों का उपयोग कम से कम करना चाहिए। बहुत ज़रूरी है, अनावश्यक रूप में नहीं करना चाहिए, जिसकी आवश्यकता भी नहीं है और फिर भी हम कर रहे हैं। तो ये होली का जो पवित्र त्यौहार है हमारे लिए संदेश लेकर आया है कि हमें जीवन में विवेक रखना है, हमें जीवन में थोड़ा संयम रखना है, हमें जीवन में होली किस तरीके से मनानी चाहिए। अगर हम विवेक रखते हैं, संयम रखते हैं, अहिंसा रखते हैं तो हमारे रिश्ते भी मधुर रहते हैं, हमारा फ्रेंड सर्कल भी अच्छा रहता है, पानी को सेव कर सकते हैं, हम दूसरों के लिए जीवन देने वाले कुछ निमित्त बन सकते हैं। इसलिए होली का यही प्यारा सा संदेश है जो हम सबको अपनाना चाहिए। पुनः आपके लिए होली की शुभकामनाएं, मंगल कामनाएं।